बिस्मिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों शानदार सी चिकन की रेसिपी बनाने वाले हैं, तो आपने रहना है मेरे साथ। दोस्तों सबसे पहले हमने ले लिए यहाँ पर 1 किलो चिकन। इसको मैं इस बोल में शामिल कर दूंगा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और ये जो लेग पीसेस हैं इसके अंदर हम कट लगा लेंगे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कट लगा लेने के बाद इसके अंदर मैं शामिल करूंगा 1 टेबलस्पून अदरक का पेस्ट बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और 1 टेबलस्पून ही मैं इसके अंदर शामिल करूंगा लहसुन का पेस्ट बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और साथ ही मैं इसके अंदर शामिल कर दूंगा 1 टीस्पून हीप्ड नमक का बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसको हम बाद में फिर मजीद एडजस्ट करेंगे, फिलहाल इस वक्त मैरिनेशन के हिसाब से ये डाल रहे हैं। और इसके अंदर मैं तकरीबन 2 से 3 लीमू का रस शामिल कर दूंगा बिस्मिल्लाह। ये जो हम पहली मैरिनेशन कर रहे हैं ये सिर्फ इसलिए है कि इसके अंदर जो इसका एक तो रस है लीमू का और जो नमक है वो अंदर तक सरायत कर जाए, ये इसका काम होगा। उसके बाद मजीद मसाले हम फिर बाद में इसके ऊपर अप्लाई करेंगे। और अब इसको कर लेंगे मिक्स बिस्मिल्लाह। इस पहली मैरिनेशन में जो नमक और जो लीमू है वो इसके अंदर सरायत कर जाएगा, जिसकी वजह से हमारा जो चिकन बन के तैयार होगा वो इंशाल्लाह बहुत ही जूसी और अंदर तक उसके अंदर जो है ना वो नमक सरायत किया हुआ होगा इंशाल्लाह। इसको अच्छी तरीके से हमने मिक्स कर लेना है अच्छी तरह, ताकि ये चीज़ें हमारी चारों तरफ अप्लाई हो जाए। और अब इसके ऊपर मैं एक अदद ये फिल्म इस तरह से लगा दूंगा। आप चाहे तो इसके ऊपर बस प्लेट ढक के रख दें। अब इसको ढक के हम 2 घंटे के लिए मैरिनेट होने के लिए छोड़ देंगे। तो दोस्तों 2 घंटे मैरिनेट इसको कर लेने के बाद इसके ऊपर से हम रिमूव कर देंगे। और अब इसके अंदर शामिल करेंगे कुछ मसाले, जिसमें सबसे पहले इसके अंदर हम शामिल करेंगे कॉर्नफ्लोर या कॉर्न स्टार्च भी इसको कहा जाता है। 1 2 3 और 4 2 टेबलस्पून इसके अंदर हम शामिल करेंगे बेसन के बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 1 2 1 टीस्पून इसके अंदर जाएगा पिसा हुआ जीरा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 1 टीस्पून इसके अंदर जाएगा पिसा हुआ धनिया बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 1 टीस्पून इसके अंदर जाएगी लाल मिर्च बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आधा चाय के चम्मच इसके अंदर जाएगी काली मिर्च बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आधा चाय के चम्मच इसके अंदर हम शामिल करेंगे गरम मसाले का बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये सारे पिसे हुए मसाले इसमें जाएंगे। 1 चाय का चम्मच इसके अंदर जाएगा चाट मसाला बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और इसके अंदर 1 चाय का चम्मच हम शामिल कर देंगे नमक का बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये पिंक सॉल्ट मैंने लिया हुआ है, तो आप लोगों को लग रहा होगा कि ये कोई किसी और किस्म का नमक डाल रहा हूँ, तो पता हो आपको ये पिंक सॉल्ट है, हिमालयन पिंक सॉल्ट। 1 चुटकी भर हम इसके अंदर रेड कलर शामिल कर देंगे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहे तो डालें, ना डालना चाहे तो ना डालें। और उसके बाद यहाँ पर ये मैंने ले लिया दही, जिसको मैंने यूं छान लिया है। इसको हंग कर्ड भी कहते हैं, जिसमें से पानी निकाल लिया गया हो, यानी लटका हुआ दही। इसके मैं इसके अंदर 2 टेबलस्पून शामिल कर दूंगा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 1 और 2। और अब हम इसको कर लेते हैं मिक्स बिस्मिल्लाहिर्रहमान। तो आप इसके अंदर मजीद कोई पानी वगैरह शामिल नहीं करना। जो इस चिकन का पानी निकला होगा या जो लीमू का रस है और ये जो हमने दही शामिल किया, इसी से ये चीज़ इसके ऊपर कोट हो जाएगी। मजीद पानी वगैरह डालने की ज़रूरत नहीं है। तो दोस्तों याद रहे कि हमने मुर्गी जो ली थी वो बिल्कुल खुश्क ली थी, यानी हमने धोने के बाद उसके अंदर से पानी बिल्कुल निकाल लिया था। इसके अलावा यहाँ पर जो है हमने मजीद कोई पानी शामिल नहीं किया, बल्कि इसके अंदर जो चिकन का अपना पानी उसने छोड़ा नमक के साथ मैरिनेट करने के बाद वो, और जो लीमू का रस था वो सिर्फ वही इसके अंदर शामिल रहा। इसको हमने अच्छी तरीके से इसके ऊपर कोट कर देना है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर ये हमारा मसाला इसके ऊपर कोट हो गया, और हम अभी फौरन ही इसको पकाने के लिए जाएंगे, यानी अब इसको मजीद टाइम नहीं देंगे। ये मसाला लगा लेने के बाद अब इसको हम डायरेक्ट फ्राई करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर अब मैंने ले लिया एक अदद कढ़ाई, उसके अंदर मैंने सरसों का तेल लिया है और इसके नीचे मैं आग रोशन कर दूंगा। और ये सरसों की स्ट्रॉन्ग स्मेल खत्म करने का मैंने एक तरीका पिछली अपनी वीडियो में बताया था, जिसको मैं आई बटन में दे दूंगा। एक तरीका मेरे व्यूअर ने मुझे बताया कि इसके अंदर आप मेथरे शामिल कर दें, तो उससे भी इसकी जो है ना बू दूर हो जाएगी। तो यहाँ पर ये देखें, ये मेथरा है, ये मेथरा मैं इसके अंदर शामिल कर दूंगा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तकरीबन 1 टेबलस्पून के करीब मैंने इसके अंदर शामिल कर दिया। और मीडियम आग पर मैं इसको जला लूंगा, तो इसके ऊपर जो भी झाग आएगा उस झाग को हम इस तरह करके निथार लेंगे। या आपको मेथरे फूटने की आवाज़ें आ रही होंगी। ये देखिए जब मेथरे हमारे ऐसे हो जाएंगे तो हम इसको निकाल लेंगे। साथ ही हम अपने इस आग को बिल्कुल कम कर देंगे ताकि धुआं ना उठे। तो दोस्तों अब चूंकि तेल हमारा हो गया सही गर्म, अब इसके नीचे मैं आग को शुरू में तेज रखूंगा और तेज आग के ऊपर मैं इसके अंदर जो हमारे चिकन पीसेस थे वो शामिल करूंगा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहला जो हमारा एम है वो हमारा ये है कि इसके ऊपर हमने कलर लेकर आना है। तो इसके लिए मैं इसको थोड़ा सा तेज आग पर ही पकाऊंगा ताकि इसके ऊपर एक कलर आ जाए। तो दोस्तों जो पहला हमारा एम है वो ये है कि हम इसके ऊपर इस तरह का एक रंग ले आएंगे। इस तरह से इस पर रंग आ जाएगा
तो अब इस वक्त पे हम जो आग है चूल्हे की वो कम कर देंगे, यानी उसको हम मीडियम लो पे ले जाएंगे और फिर मीडियम लो आग पर हम इसको 5 से 6 मिनट तक पकने देंगे। अबू अब्दुल्लाह अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हमारा रब तबारक व तआला हर रात को आसमान दुनिया की तरफ उतरता है जिस वक्त के आखिरी तिहाई रात बाकी रहती है और फरमाता है कि कौन है जो मुझे पुकारे तो मैं इसकी पुकार को कबूल करूं, कौन है जो मुझसे मांगे तो मैं इसे दूं, कौन है जो मुझसे मग़फ़िरत चाहे तो मैं इसे बख्श दूं। तो दोस्तों अब तकरीबन 6 मिनट के बाद मैं इसको निकालूंगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो दोस्तों इसको निकाल लेने के बाद अभी आपको याद रहे कि हमने एक स्टेप और करना है जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अभी हम इसको किसी ऐसे बर्तन में जिससे छन सके ये उसमें निकाल लेंगे और मीनवाइल जब तक ये ठंडा हो रहा है तो हम अपनी जो दूसरा बैच है उसको तल लेंगे। तो दोस्तों दूसरा बैच भी फ्राई कर लेने के बाद हम उसको निकाल लेंगे और फिर इसको ठंडा कर लेंगे इतना कि ये रूम टेम्परेचर पे आ जाए। मीनवाइल हमने तेल के नीचे आग बंद कर दी है और फिर हम दोबारा इसके नीचे आग रोशन करके तो इस तेल को अच्छा गर्म कर लेंगे। तो दोस्तों जब तेल अच्छी तरीके से गर्म हो जाएगा तो हम आंच को अपनी फिर लो करके तो जो हमारी चिकन तैयार हुई हुई है उसको दोबारा से पूरा का पूरा शामिल कर देंगे आप। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो जब आप इसको बनाने लगे तो आप पहला स्टेप करके रख लें और ये दूसरी दफ़ा का जो फ्राइंग है वो सर्विंग के टाइम पे कर लें। कोई मेहमान वगैरह आ रहे हो, कोई और आ रहा हो, दोबारा जब आप इसको फ्राई करेंगे तो ये बिल्कुल क्रिस्प हालत में निकलेगा, यानी पहले से आपने चिकन तैयार करके रखी होगी और ये सेकंड फ्राइंग जो है एट द लास्ट मोमेंट होगी। बस इस गर्म तेल में इसको हम थोड़ी सी देर देके ताकि इसके अंदर वो क्रिस्पीनेस आ जाए और फिर इसको निकाल लेंगे। आप देख रहे होंगे कि इसके ऊपर से मसाला वगैरह बिल्कुल भी जुदा नहीं हुआ और एक क्रिस्प सा लुक भी इसका आ रहा है। तो दोस्तों यहाँ देखिए ये हमारी चिकन बन के तैयार है। इसके ऊपर हम थोड़ा सा चाट मसाला लेके तो ऐसे छिड़क देंगे और फिर ये देखिए कैसी क्रिस्प सी आपको इसकी आवाज़ भी आ रही होगी। माशाल्लाह जी हमारा चिकन अब बन के तैयार है सर्विंग के लिए। इसको आप चटनी के साथ सर्व करें, दही वाली चटनी के साथ, ग्रीन चटनी के साथ और इसके साथ आप प्याज वगैरह साथ में काट के रख दें और इसको सर्व करें। इंशाल्लाह बहुत ही टेस्टी बनेगा। तो आइए अब इसको चेक कर लेते हैं। यहाँ देखें बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ये देखें माशाल्लाह अंदर तक ये पक चुका है, बाहर से क्रिस्पी और अंदर से बिल्कुल जूसी नरम। और ये कमाल है हमारी पहली मैरिनेशन का। तो आप इसको चख लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, माशाल्लाह बहुत ही जबरदस्त, बहुत ही शानदार, बाहर से क्रिस्पी, उम्मीद है क्रंच आपको सुनाई दे रहा होगा और अंदर से बिल्कुल जूसी, जबरदस्त, बहुत ही शानदार बन के तैयार हुआ है। अब आप बनाएंगे तो जरूर अपना एक्सपीरियंस में से शेयर कीजिएगा। तो आप वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर भी कीजिए, चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए और माजिद बिलाल को इजाजत दीजिए। इंशाल्लाह फिर मिलेंगे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों आप मेरे साथ अभी तक वीडियो में हैं तो इसका मतलब वीडियो आपको पसंद आ रही होगी। तो आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो ये ज्यादती है। तो अभी आप जल्दी से जाएं और लाइक कर दें और शेयर भी करें अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ, क्योंकि इसकी वजह से हमारा हौसला बढ़ता है। और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फिर तो बहुत ही गलत बात है। जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।